टीचर थी, अपने बच्चों से स्कूल में वादा करवानी थी, बच्चों वादा करो किसी का दिल नहीं दुखाओगे। बच्चों ने कहा मिस पक्का वादा करते हैं किसी का दिल नहीं दुखाएंगे। बच्चों वादा करो कभी चोरी नहीं करोगे। मिस वादा करते हैं चोरी नहीं करेंगे। बहुत सारे वादे करवा के सारे अच्छे अच्छे नाम ना, आखिर में कहा बच्चों वादा करो गर्ल्स का पीछा नहीं करेंगे। मिस कभी भी गर्ल्स का पीछा नहीं करेंगे। इसने कहा और जब मुल्क पे जान देने की बारी आई तो वादा करो जान देंगे। बच्चे ने कहा दे देंगे, ऐसी जिंदगी का करना भी क्या है।